घर वालों को बिना बताए ऑफ रोडिंग तो कर दी थी हमने, लेकिन समस्या ऑफ रोडिंग करने की नहीं थी। समस्या ये थी कि हमारा ट्रैक्टर कीचड़ में पूरा खराब हो गया और ये बात किसी ने मेरे घर वालों को बता दी। अगर इस ट्रैक्टर को घर वालों ने देख लिया तो पता नहीं वो मेरा क्या हाल करेंगे। अब इस ट्रैक्टर को अच्छे से धोकर ही घर ले जाना पड़ेगा, इसीलिए ट्रैक्टर को लेकर नदी में आ जाते हैं और ट्रैक्टर को नदी में उतार कर हम ट्रैक्टर को धोने लग जाते हैं और ट्रैक्टर के साथ साथ हम भी नहा लेते हैं। लेकिन एक और समस्या बढ़ गई है, ट्रैक्टर को नदी में उतारने के कारण ट्रैक्टर के इंजन में पूरा पानी भरा गया है और अब तो ये चालू भी नहीं हो रहा है। लेकिन कैसे भी करके इसे घर तो ले जाना पड़ेगा। मैं तो अब बहुत ही बुरा फंस गया हूँ, क्योंकि पता नहीं घर वाले मेरा क्या हाल करेंगे।